फ्रेंड, कैसे हो आप लोग। आज है करवा चौथ का व्रत। तो मैं आज व्रत हूँ और मैं बना रही हूँ खाना। देखो आप लोग, ये मैं कचौड़ी बना रही हूँ। ये देखो बन चुकी है अच्छी अच्छी सी, इतनी बड़ी बड़ी कचौड़ी है। ये देखो, तो मैं तैयारी कर रही हूँ उस चीज़ की, पूजे के लिए। तो मैं तैयार खाना बना के फिर मैं भी तैयार होंगी। अभी आकाश तो ड्यूटी से आए नहीं है। ये मसाला रखा हुआ सारा, तो मैं बना रही हूँ, अकेले हूँ तो मैंने कहा चलो बना के दिखाते हैं आप लोगों को भी। इतनी बन चुकी हैं और अभी और बनाऊंगी मैं। तो दाल की है, आलू की है, यही कचौड़ी है सारी। और आज व्रत है तो मुझे भी बहुत भूख लग रही है। और अभी मैं तैयार भी नहीं हूँ, ऐसे ही खाना बना के फिर मैं तैयार होंगी। और चलो सारी बनती है फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। ये देखो बन गई है पूरी सारी। मैंने बना ली कचौड़ी, पूड़ी, सारी चीज़ें बना ली, सब्जी भी बन गई है। अब मैं तैयार होंगी। शाम हो गई, काफ़ी देर हो गई है मुझे खाना ना बनाते हुए। कोई था नहीं तो मैं अकेले ही बना रही थी। और आज भूख के मारे वैसे ही चक्कर आ रहे हैं मुझे, तो इसलिए। और ये मैंने इधर लगा दिया है सारा अपना करवा चौथ का जो भी होता है सामान वगैरह, ऐसे सेट कर दिया है। ये देखो सेट करके रखा हुआ है। और अब हम तैयार होंगे। चलो फिर हम मिलते हैं आपसे, तैयार होंगे उसके बाद। बाय। कुल मिलाकर इस वीडियो को देखने के बाद करवा चौथ व्रत की पूजा से संबंधित आपको सारी जानकारियाँ मिल जाएंगी। दो पत्ती लगा दी। हाँ लगा दी। ठीक है, ये तो मैं कटने वाली है, मैं ऐसे कर देती हूँ। छोड़ दो। स्माइल। बोल सकते हो कि ये देखो फिर करवा चौथ की पूजा कर रही हैं, देखो पिंकी जी। मेरा सोना बाबू करवा चौथ की पूजा कर रहा है। इसी कलश में से पानी दे देती हूँ ना थोड़ा सा। तो इतना तो तेल भर दिया उसमें, ये गिर गया देखो। उसमें कर दो ना, उसमें से गिलास में से दे दो ना। वो मेरा है ना, अच्छा हाँ वो ठीक। नहीं दे सकती इसी में से। के गले में मौली धागा जरूर बांध लीजिएगा। इसके बाद अब मैं यहाँ पर गेहूं की ढेरियाँ लगाऊंगी। करवे रखने के लिए एक हम करवा यहाँ रखेंगे और एक हम करवा यहाँ रखेंगे। करवे में हम जल भरते हैं तो हम जल भर देंगे, और दूसरे करवे में जो है हम सूखे मेवे भरते हैं, तो मैं सूखे मेवे भरूंगी। तो जो है पूरे करवे में मिठाइयाँ वगैरह जो भी भरना चाहते हैं उसमें करवे की आदि है अभी अर्पित करें। तो अगर आपका रखें कलश के अंदर जब तो पास लेंगे आप नहीं होता है, इसलिए मैंने जो है चले हो गई यहाँ तो पूजा। चंद्रदेव पितानी गौ माता को चलो चलते, हम्म चलो हो गया। गई हूँ और मैंने यहाँ पे पूजा भी कर दी है। अब मैं क्या हुआ बोल। देखो मैं तैयार भी हो गई हूँ, पूजा मैंने यहाँ कर दी है। अब मैं जा रही हूँ छत पे। ये देखो थाली मेरी तैयार है, तो मैं थाली लेके जा रही हूँ छत पे। और आप बताओ
आप लोग बताना मैं कैसी हम लग लोग रही जा रहे हैं साड़ी में, छत पे। अब छत पे पूजा करेंगे जाके चंद्रमा की। अब फिर देखो दिखाएंगे। कैसे लग देखो रहे मैं हैं। कैसी लग रही हूँ बताना आप लोग कमेंट में। और चलो अभी छत पे चलते हैं, काफ़ी लेट हो गए हम लोग क्योंकि वैसे साड़ी नहीं बंध रही थी भाई, बहुत टाइम लगता है साड़ी बनने में। चलो छत पे चलते हैं फिर दिखाते हैं हम लोग। ये बुझ गया, कोई नहीं, वो जला बाद में चला लूंगा, जल चला देना, कोई नहीं। दिया बुझ गया, दिया जला लेंगे। हाँ चढ़ा। बस पानी लाग लो, कोई दिक्कत ना यार, बस हो गया, बस बस पानी लाग लो। ऐसे ही की जाती है ना पूजा। अर्थ दे दिया चंद्रमा को, बस पूजा कर दी। दिया नहीं हाँ अब देखो, हो गया। देख रहे हो, अब मुझे भी देखो। कितनी बार देखूं? जितनी बार देखा उतनी बार देखो। हो गया। हो गया। भाई इसको उठा के रख देती हूँ मैं।